गांव के किनारे एक पुराना शांत सा घर था। उस घर में अकेला रहता था एक देसी कुत्ता। सालों से घर खाली था, पर जैसे वही उस घर का चुपचाप पहरेदार हो। एक दिन शहर से एक परिवार उस गांव में आया। माँ, पापा और उनकी 9 साल की बेटी नेहा। नेहा के पापा काम के सिलसिले में कुछ महीनों के लिए यहाँ आए थे। पहले ही दिन नेहा की नजर आंगन के कोने में बैठे उस कुत्ते पर पड़ी। वो चुपचाप था, पर उसकी आंखों में एक गहरी शांति थी। नेहा को बिल्कुल डर नहीं लगा। नेहा ने बोला, तुम्हारा नाम हैप्पी होगा। उस दिन से कुत्ते का नाम हो गया हैप्पी। रोज नेहा हैप्पी के लिए खाना लाती, पानी देती, बातें करती। हैप्पी हमेशा नेहा के साथ रहता। वो खेलती तो पास बैठता और रात को दरवाजे पर पहरा देता। अगर आप डॉग लवर हैं, व्हाट इस वीडियो का पार्ट 2 देखना चाहते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करें।